फिर जब मैं चर्च में गई, जानवर की तरह मैं चल रही थी और मुझे ऐसा लग रहा था कि मेरे अंदर से मुझे खींच के कुछ साफ कर रहा है मुझे, और मेरे अंदर से ऐसा लग रहा था कि कोई जानवर निकल रहा है। अब मुझे आप ये बताएं कि जब अगर मुझे यीशु ने नहीं बचाया होता, या तो मैं पागल खाने होती, या तो मैं आज जिंदा नहीं होती और मेरे घर वालों ने अपनी लड़की को खो दिया होता। मैं आप सबसे ही रिक्वेस्ट करती हूँ कि जो लोग बोलते हैं ना कि क्रिश्चियन धर्म बदलते हैं, उनको जब आप परसिक्यूट करते हो ना, हम उनसे ये पूछ के देखना कि जब वो दुख में थे तब कौन लोग उनके साथ खड़ा था। मैं आपसे हाथ जोड़ के विनती करती हूँ कि उनके जो लोग प्रभु यीशु मसीह में आते हैं ना, उनके दुखों को सुन के देखना। प्रभु ही है, सच बता रही हूँ, घर वाले लोग कोई आपके दुख को नहीं आपको, कोई आपके दुख से आपको शांति नहीं दे सकता। सिर्फ प्रभु यीशु मसीह है जो सच्ची शांति देने वाला परमेश्वर है।